ये देखिए पकौड़ा बन के तैयार हो गया है, मिर्च का पकौड़ा और चाय। मौसम हो गया है आज थोड़ा सा बरसात वाला, तो इसी बात पे शुरू हो गया पकौड़ा बनाना। देखो ये कितना मस्त पकौड़ा जो है बन के तैयार हो गया है। बारिश का मौसम हो गया है, थोड़ा आज बारिश हुआ है, तो बारिश होते ही जो देख लीजिए बारिश हुआ है, बारिश होते ही जो है हम लोगों ने प्लान किया कि अब हम लोग पकौड़ा खाएंगे, क्योंकि बारिश में पकौड़ा खाने का आनंद ही अलग है। इधर बन के तैयार हो रहा है, ये ये हमारे शेफ जो है बना रहे हैं।